गाइज, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम चाहत। आई एम मुस्कान। सो गाइज, हमेशा की तरह आज फिर मैं आप लोगों के लिए एक डिफरेंट चैलेंज लेके आई हूँ। सो आप लोग देख रहे होंगे कि ये क्या है। तो ये है हमारे ग्लास और इसमें हम लोगों ने पानी मतलब रखा है कलर डाल के। सो अभी हमको इसमें से साउंड निकालना है और चैलेंज का नाम तो बताओ। सो गाइज, इस चैलेंज का नाम है गैस द साउंड चैलेंज। सो गाइज, हमको गैस करना है आइस क्लोज करके। तो अब वो आपको वीडियो में देखने मिल जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, अब भी हम वीडियो बनाते हैं, मैक्स बहुत परेशान करता है। सो अब मैं आयशा की मेरी आंखें बंद होगी, क्या करूंगी? आइसा मैं बोल रही हूँ कि अब मैं आयशा की आइस क्लोज करूंगी। सो सॉरी, मैं मुस्कान की अब आइस क्लोज कर दूंगी। तो गाइस, मैंने इसको मतलब आइस क्लोज कर दी है। सो अब मैं जो साउंड करूंगी इसको वापस से गैस करना है, वैसे ही सेम साउंड निकालना है जो मैं निकालूंगी। जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अब मुस्कान की टर्न है। सो अभी मैंने इसकी आईज ओपन कर दी है। अब ये सेम साउंड निकाल के बताएगी जो मैंने निकाला था। तो अभी ये देखते हैं बता पाती है या नहीं। तो चलो स्टार्ट करो, जल्दी से बताओ। रॉन्ग। उसमें आंखें बंद करें तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है, सेम लग रही है आवाज जब सुन रहे हैं। तो एक तो अंधेरा अंधेरा दिख रहा है मुझे। मेरी टर्न है, अब मैं देखती हूँ मुझसे बनता है या मैं भी नहीं बता पाऊंगी, पता नहीं। चलो चलो जल्दी बजाओ। गलत गलत है, गलत है। कैसा था? ऐसा था, आया ना सेम। चलो अब इनकी आइज क्लोज करते हैं। अब देखते हैं, इनको बताती हूँ मैं। रुक जाओगी। आइज तो ओपन कर लो पहले, चम्मच ढूंढो। अरे ये थी क्या? नहीं, रॉन्ग। तो कैसी थी? हाँ। आप भी भूल गई? नहीं, मैंने ऐसी और ये लास्ट ऐसी। किसने क्या बजाया? साउंड समझ में नहीं आ समझ रहा। नहीं आ रहा है गाइस, कौन क्या बजा रहा है। अब देखो मैं बता पाती हूँ कि नहीं। तो अब मेरी बारी है। इतना लंबा नहीं, एक्सक्यूज मी। क्या मैंने बजाया? आपको बताना है क्या था? आके खोलो। इतना लंबा कैसे गैस करूंगी मैं? गलत है। रहेगा ही गलत। गलत है, गलत है, गलत है। कैसा था बताओ जरा। मैं खुद भूल गई। सही है। रॉन्ग। मैंने इसमें किया था। अरे। एक ही था सिर्फ। और तुम मैंने चलो भाभी, मुझे ऐसा लग रहा है मैं वही बजाऊंगी। गलत। भाभी ने सिर्फ एक ही गलत कर दिया, ऐसा था। और कुछ था ही नहीं, सिर्फ इस पे मानना था लास्ट में। कोई बता भी पाएगा या नहीं? मुझे तो लग रहा है हम सारा टाइम यही करने वाले हैं, क्योंकि हम लोग तो बता ही नहीं पा रहे, गैस ही नहीं कर पा रहे हैं कि साउंड आखिर मतलब क्या आ रहा है। समझ नहीं आया, मैंने याद किया था, मैं भूल गई। सही था, बट तुम उसको ये करके ये करती तो वो ज्यादा बेटर था। अच्छा, मैंने उल्टा कर दिया यहाँ से। उल्टा ही कर दिया। इसको 2 बार था क्या? आप बता नहीं सकते, आप बजाओ। मुझे ऐसा लगा जैसे ये 2 बार था। हो गया बजा के? नहीं, गलत। चलो देखो जरा। इतनी तेज तो बजाता जल्दी। मैंने सोचा था ये था। सबसे इजी था गाइस, सबसे इजी। भाभी चलो, अब इस बार मैंने सबसे इजी बजाया, मैंने किसी में टुम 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 नहीं किया। अब देखते हैं भाभी क्या करती हैं। मुझे 4 ही साउंड आए थे गाइस, 4 ही आए थे। भाभी थैंक गॉड। मुझे लग रहा था आपसे सारी रात यही करने वाले हैं, बट मुझे साउंड 4 ही समझ आया। तो मुझे लगा सीधा बजाए, या तो यहाँ से या तो यहाँ से।
सो गाइस आपने देख लिया कि फाइनली जो मतलब साउंड था वो मैंने गेस किया है, मुस्कान नहीं कर पाई है। सो आपको पता है हर चैलेंज के बाद पनिशमेंट तो होनी ही है, उससे तो कोई बची है। उससे तो आप बच नहीं सकते हो। सो अब जल्दी से पनिशमेंट देती हूँ मुस्कान को। आई थिंक मैं सोच रही हूँ कि कुछ खिला दूँ, बहुत दिन से बेचारी ने कुछ नहीं खाया है। मेरा कुछ मन नहीं है खाने का। ओके कुछ पिला देती हूँ। नहीं ये मत पिला देना। ये नहीं पिलाऊंगी, ये तो पानी है, पानी पी के तुम क्या करोगी। सो मैं जल्दी से सोचती हूँ मुस्कान को पनिशमेंट में क्या देना है, मैं लेके आती हूँ, फिर मैं आपसे मिलती हूँ। लाई। सो गाइस अब मुस्कान को पनिशमेंट में देने वाली हूँ। सो मैं लाई हूँ 1 स्पून और ये है हमारे पास नींबू का रस। आप डिजाइन देख के ही समझ गए होंगे कि इसमें क्या है, जिसमें नींबू का रस है, खट्टा खट्टा एकदम, बहुत खट्टा रहता है, बहुत ज्यादा खट्टा रहता है ये वाला। और ये मैं लाई हूँ ऑर्गेनो, जो पिज्जा में डालते हैं ऊपर से। तो इसका अच्छा सा फ्लेवर बना के मैं मुस्कान को आज देने वाली हूँ। तो देखते हैं मुस्कान खा पाती है या नहीं। आपको खाना यही तो पड़ेगा। चलो कितने ड्रॉप दूं मुस्कान तो मैं? 1 2 इतनी ऊपर से कौन डालता है? ड्रॉप्स डाल रही हूँ, ड्रॉप्स। ज्यादा मत देना, मेरा गला दुख जाएगा। ज्यादा नहीं दूंगी, 1 ही चम्मच दूंगी। पकड़ोगी, हेल्प करोगी मेरी? खाना तो मुझे ही है, तो पकड़ लूंगी। ये दूसरी चम्मच क्या कर रही है तो? और ये है हमारा ऑर्गेनो। पूरा मत डालना प्लीज। कितना दिखा रहेगा ये। मैं पब्लिक को दिखा दूं, पब्लिक अपने फ्रेंड्स को दिखा दूं। गाइस ये है नींबू का रस और विद ऑर्गेनो, टेस्ट इज अमेजिंग। ये लो। अरे वो अकेला ही दे देती, ये चपक जाएगा पूरा मुंह में। उसकी स्मेल आ रही है मुझे ये पसंद तो है जो डाला भाभी ने, पर नींबू के साथ ये पी रही, मुझे खट्टा लग रहा है, मेरे दांत दुख रहे हैं। कितना खट्टा, बहुत खट्टा रहता है गाइस। एक बार मैं गलती से पी गई थी। कैसा लगा टेस्ट? बहुत ही अजीब खट्टा लगा, कड़ू लग रहा है। ये था हमारा छोटा सा चैलेंज। तो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बता देना। वीडियो को लाइक कर देना एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना प्लीज गाइस। आप लोग के सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है। अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे तो हम ऐसे ही वीडियो बनाएंगे। नहीं करेंगे तो भी बनाएंगे, क्योंकि ये तो हमारा काम है वीडियोस बनाना। सो गाइस बस आपके सपोर्ट की जरूरत है। सो गाइस मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय गाइस।